काम मसरूफ हूँ। वो आखिरी वो वीडियो बनाई थी ये क्या चीज़ है, तो उसके बाद कोई वीडियो नहीं आई मेरी। तो क्यों नहीं आई वो मैं आपको भी बताता हूँ। तो गाइस हमने आपको सरप्राइज, उससे पहले वीडियो आई सरप्राइज वाली, तो उसमें हमने दिखाया था कि एक सरप्राइज बनाने वाले हैं। वो 10-20 दिन पहले की थी और सरप्राइज हुआ मेरे सामने खड़ा हुआ है। अच्छा पहले मैं आपको केज दिखाऊंगा, अंदर क्या है वो आपको देखना पड़ेगा। गाइस ये केज है, आप देख सकते हैं, और ये हल्की सी पहुंच नज़र आ रही होगी आपको। तो गाइस यार थोड़ी सी ना ये है कि हम 2 ही लेके आए हैं, सिर्फ 2। फिर पहले मेरे पास थे 9, तो वो हमने है ना हमारे ज़्यादा बहुत हो गए थे, तो हमने जो है ना वो पैरेट्स किसी को दे दिए, तो उनके सर्दियों सारे मर गए। तो उन्होंने पहले भी पाले हुए थे, उनकी भी अपने मर गए और हमारे भी उन्होंने मार ही दिए। तो हमने फिर वो नहीं लिया, वो एक था तो उन्होंने आज़ाद कर दिया वो भी, और वो भी चीज़ का लेके चली गई इसको। वो क्या चीज़ थी अभी मैं आपको यहाँ बैठाऊँगा। ये गाइस आप देख पा रहे हो लेकिन मैं देख पा रहा हूँ। गाइस 1 दिखा दूँ, पहले तो नेस्टिंग भी की होगी, साइड पर हटा है। अभी मैं आपको दिखाता हूँ, पहले नेस्टिंग की होगी, साइड पर हट जा, इधर नहीं इधर नहीं इधर नहीं, पहले यहाँ देखें नेस्टिंग की। ओ गाइस चलो गाइस दिखाने वाला हूँ, 1 2 3 एंड गो। गाइस ये देखिए हमारे पैरेट्स, ये हम गाइस लेके आए थे वहाँ से बड़ी दूर से। ये जो ना ऐसे पैर से नेस्टिंग की है, नेस्टिंग कर लिया। देखें ना दिखाता हूँ, मैं कोशिश करता हूँ। ये देखें गाइस, थोड़ा मैं आपको रूम पर दिखाता हूँ। ये इसके अंदर तिनकों का नजर आ रहे होंगे, यहाँ से आपको सही तरह नजर आएगा। ये देखा गाइस, ये देखो अंदर फुल नेस्टिंग की हुई है। और इस केज को मैंने फुल कलर की वगैरह किया, उसको भी लोग नहीं बना पाया था क्योंकि मेरा फ़ोन था, तो फ़ोन था लेकिन वो फिर मतलब नहीं था। तो ऐसे मैं ले आया इसको, मैंने इनको बड़ा, अब तो इन्होंने बहुत तकरीबन महीने तो इसको हो गए, 10-20 दिन तो हो गए होंगे इनको आया मेरे पास। मैंने बहुत केज है, वो केज ऐसा था कुछ इसी का सिखाता हूँ आपको मैं। फुल अंदर जो है कार्पेट वगैरह बिछा हुआ है, गंद हुआ पड़ा वाला, और नीचे वाला ट्रे है, नीचे वगैरह ऊपर सारा डोंडी वाला पेंट किया है। आपने मेरे पहले वाले व्लॉग में देखा होगा अली और मेरा व्लॉग, लेकिन अब वो नहीं रखा ना, तो हमने डिलीट कर दिया। उसमें मेरा इसका ऐसा हाल था ना केज का क्या बताऊँ, लेकिन पेंट वगैरह करके इसको हमने बिल्कुल अच्छा कर दिया, और यहाँ पर इनका दाना वगैरह भी पड़ा हुआ है। तो अगले व्लॉग में हम दिखाने वाले हैं इनका एक खाने पीने वाली जगह यहाँ पर मैंने लगाई हुई चीज़ें वगैरह। चलिए बता दें तो गार्डन, लेकिन कोई वो आपको अगली वीडियो में पता लग जाएगा क्योंकि मैं कैसे बनवा रहा हूँ कैसा नहीं। और वो भी मुझे काफ़ी दिन हो चुके हैं बनवाए, लेकिन मैं आपको बताना भूल गया था। तो आज वो कल वो भी दिखाऊंगा आपको मैं, तो कल से आज आप इनको देखेंगे कि ये क्या कर जाएगा। गाइस जैसे मेल करता है वैसे ही करता है। तो आज का वीडियो कैसा था उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा होगा। लाइक का जो मेरे इनका नाम वगैरह भी है सोचा है लेकिन अगली वीडियो में, अगले वीडियो में। तो आज के लिए उम्मीद करता हूँ अच्छा लगा, अगर अच्छा लगा लाइक कर दिया, मेरे चैनल पे को भी सब्सक्राइब कर दिया। अल्लाह हाफिज़।